इथोपिया में एक ऐसा ज्वालामुखी फटा है जो लगभग 12,000 साल से पूरी तरह सोया हुआ था। साइंटिस्ट इसे स्लीपिंग जायंट वोल्केनो कहते थे क्योंकि ये धरती के सबसे शांत ज्वालामुखियों में से एक माना जाता था। लेकिन अचानक धरती के अंदर तेज हलचल शुरू हुई और फिर एक विशाल विस्फोट ने आसमान को धुएं और आग से भर दिया। इसकी हीट इतनी खतरनाक थी कि आसपास का तापमान कुछ ही सेकंड में दर्जनों डिग्री बढ़ गया। रिसर्चर्स का कहना है कि हजारों साल से जमा प्रेशर अब जाकर फटा है और भविष्य में ये वोल्केनो क्या कर सकता है ये अभी तक कोई नहीं समझ पाया है। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करो। अब बताओ, अगर ऐसा ज्वालामुखी आपके शहर में फट जाए, आप बचने की प्लानिंग कर पाएंगे?